मैम सबसे पहले अपना नाम बताओ। संध्या गौतम। ओके, मेरा फर्स्ट क्वेश्चन ये है, सपोज एक 10 फीट का रोड है, एक ट्रक वाला इधर से आ रहा है और एक ट्रक वाला उसके अपोजिट से आ रहा है, उनको क्रॉस करना है, वो क्रॉस कैसे करेंगे? और वन वे रोड है। पता नहीं। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। सोचो ना, 10 फीट का रोड है, एक ट्रक वाला इधर से आ रहा है और एक ट्रक वाला इधर से आ रहा है, तो वो क्रॉस कैसे करेंगे? स्पेस नहीं रहेगा, क्रॉस कैसे होगा फिर? बात तो सही है। पहले तो ट्रैक चलेगा नहीं, 10 फीट की रोड में स्पेस कम होगा। अच्छा, वो कर लेंगे। कैसे? मैंने बोला ट्रक वाला है, ट्रक नहीं आ रहा, वो ट्रक वाले हैं।